بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ شبہات کے سلسلے میں بہت ساری باتیں سنتے آ رہے ہیں کل کا جو ہمارا اور آپ کا درس ہوا اس درس میں ہم اور آپ یہ مسئلہ سن رہے تھے کہ بدعتیوں کی صحبت یا بدعتیوں کی باتیں سننا یا ان کی کتابیں پڑھنا ان کی اپنی گفتگو کو سننا یہ شبہات کے پیدا ہونے کا بہت بڑا سبب ہے آدمی کے دین میں ڈاؤٹس کریٹ ہونا آدمی کے دین کے اندر کنفیوژن پیدا ہونا اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے اگر کوئی آدمی بدعتی آدمی گمراہ آدمی کو سننے کی عادت ڈال لے اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی عادت بنا لے دیکھیے مسئلہ میں صاف کر دوں کہ بدعتی کی صحبت سے نقصانات بہت سارے ہوتے ہیں کئی طرح کے نقصان ہوتے ہیں ہم بدعتی کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کے سارے نقصانات پہ بات نہیں کر رہے ہم صرف اس ایک نقطے پہ بات کر رہے ہیں کہ بدعتی کے ساتھ رہتے ہوئے کیسے آدمی کے اپنے دین کے اندر شبہات پیدا ہوتے ہیں کیسے آدمی ڈاؤٹس کا شکار ہونے لگتا ہے کیسے آدمی گمراہی کی طرف جانے لگتا ہے کیسے کنفیوژن اس کے اندر آتا ہے صرف اسی ایک پوائنٹ پہ ہم بات کر رہے ہیں اور کل میں نے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھی اسی سلسلے میں کہ بدعتیوں کی صحبت سے شبہات آدمی کے اندر آتے ہیں آج اسی مسئلے کو واضح کرنے کے لیے کچھ اور باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں دیکھیے صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی اہم بات ہم کو بتائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھے دوست اور برے دوست کی مثال دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھے دوست کی مثال عطار کی ہے عطر فروش کرنے والے کی اور برے دوست کی مثال لوہار کی ہے جو لوہے کی دو لوہا جو ہے جلاتا ہے اور اس کو تاپتا ہے اور تاپ کر اس سے مختلف ہتھیار وغیرہ بناتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کی مثال یہ جو مثال آپ نے دی اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو جب تم عطر فروش کے ساتھ رہتے ہو عطر بیچنے والے کے صحبت میں رہو گے ہو سکتا ہے وہ دوستی میں آپ کو عطر دے دے تو الحمدللہ عطر سے فائدہ اٹھائے اور اگر وہ نہ بھی دے اگر وہ نکال کر آپ کو عطر نہ بھی دے تو کم سے کم اس کے ساتھ رہتے رہتے وہ جو عطر کی خوشبو ہے آپ کے لباس میں آپ کے اندر آ جائے گی آپ عطر بیچنے والے کے ساتھ رہیں گے آپ کچھ نہ کریں صرف ساتھ رہنے کے نتیجے میں وہ عطر کی خوشبو آپ کے اپنے کپڑوں میں آپ کے وجود میں خود بخود آنے لگے گی اور اس کے مقابلے میں لوہار کی اگر آپ اور ہم بات کریں اور اگر لوہار جو دھونی دیتا ہے اس کی بات کریں تو کیا ہوگا اللہ کے نبی نے مثال کو واضح کرتے ہوئے فرمایا اگر لوہار کے بازو بیٹھے رہو گے تو وہ جو لوہا کوٹتے پیٹتے وقت اس سے جو چنگاریاں نکلتی ہیں یا تو اس سے تمہارا کپڑا جل جائے گا داغدار ہو جائے گا کپڑا اور اگر مان لو کہ اس سے نکلنے والی چنگاریوں سے تم بچ بھی گئے تو کم سے کم وہ دھوئیں کی بدبو تمہارے اندر بس جائے گی یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتائی یہ کسی غلط آدمی گنہگار آدمی بدکار آدمی بد اخلاق آدمی کے سلسلے میں بھی صادق آتی ہے یہی بات بدعتی کے سلسلے میں بھی صادق آتی ہے کہ آپ اگر بدعتی کے ساتھ رہیں گے اور کہیں گے کہ نہیں نہیں میں متاثر نہیں ہوتا آپ بدعتی کی بات سنیں گے کہیں گے کہ نہیں نہیں میں اس کی بات قبول نہیں کرتا
तो ये बात सरासर गलत है। अल्लाह के नबी ने कितने सादा अल्फाज में कहा, आप लाख बरखने की कोशिश करें, जब लोहार के बाजू रहेंगे उसके अपने काम करने की जगह पे साथ में रहेंगे, कपड़ों पे दाग लगेगा, अगर उससे बच भी गए तो बदबू तो लाजिमन आएगी। ऐसे ही ये बात याद रखें, बिदती के साथ रहते हुए कम से कम दर्जे में आपका जो नुकसान होगा ना शुभात के सिलसिले में, मैं फिर कह रहा हूं सारे नुकसान की बात, शुभात के सिलसिले में कम से कम ये होगा कि आपके दिल में उसकी बिदात के तई थोड़ा सा जो है नरमी आ जाएगी। वो जो जितनी बड़ी गलती कर रहा है, आप पहले उसे जानते हैं देखते हैं बहुत बड़ी गलती है, लेकिन आपके दीन के सिलसिले में आप में इतनी कमजोरी आ जाएगी कि उसकी बड़ी गलती को आप हल्की गलती समझने लगेंगे, मामूली समझने लगे। ये कम से कम नुकसान है जो किसी बिदती और गुमराह इंसान के साथ रहते हुए आपके अंदर आता है। और ये समझिए, ये शुबहात की इब्तिदा, ये शुबहात की इब्तिदा है कि एक आदमी सोहबत में रहे तो जो कुफर है आदमी को कुफर से जरा कमतर लगने लगे, जो शिर्क है उसकी कोई वजह नजर आने लगे, आदमी उसके लिए उज्र बहाना ढूंढने लगे। इसका मतलब यह हुआ कि आप अपने दीन के तई शुबहात में दाखिल होने लगे हैं। वो जो यकीन था आपका कि यह हिदायत है यह गुमराही है, उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा कमजोरी आने लगी है। ये बिदातियों की सोहबत का सीधा सीधा नुकसान है जो इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। देखिए, मैं आपके सामने एक बहुत बुनियादी बात रखता हूं, आप इसे अच्छे से समझ जाएंगे इंशाअल्लाह। वो बात क्या है, मैंने इससे पहले भी आपके सामने बात रखी कि बिदात की बुनियाद शुबहात पर है, बिदात की बुनियाद शुबहात पर है। अब जाहिर बात है एक बिदाती का सरमाया ही शुबहात अगर है, आप उसके साथ रहेंगे तो वो आपको यकीन की दौलत नहीं बेच सकता। अब उसका कुल सरमाया शुबहात है तो वो आपके अंदर ईमान और यकीन नहीं पैदा कर सकता, वो आपको शुबहात ही बांट सकता है, शुबहात ही दे सकता है। जिसकी बुनियाद शुबहात हो, जो खुद कंफ्यूज हो, जो खुद गुमराही में मुबतला हो, आपको हिदायत की तरफ कैसे लेकर जा सकता है। इसीलिए सलफ सालहीन में से कई एक वाकियात आपके सामने, मैं सारे जिक्र नहीं करना चाहता। एक बिदाती आदमी आया, आकर कहने लगा मैं आपको हदीस सुना चाहता हूं। हदीस अपनी बात नहीं, शुबहात तो अपनी बात में होते ना, आदमी अपनी कोई बात देना चाहे उसमें ना होती, हदीस सुनाना चाहता हूं। कहा नहीं सुनूंगा, हदीस नहीं सुनूंगा। कहा ठीक है, कुरान की एक आयत सुन लीजिए, कुरान की आयत सुन लीजिए। कहा तुझसे अगर सुनने की बात है कुरान की आयत भी नहीं सुनूंगा। क्यों? कहा उसकी वजह बताते हुए कि अगर तेरे उस आदमी के कुरान की आयत के पढ़ने में भी अगर कहीं वो कहीं कुछ इस अंदाज से पढ़ दे कि कहीं वक्फ करे कहीं ना करे, जिसकी वजह से कोई नया माना मेरे दिमाग में वो बिठाना चाहे, शुबह अगर उसकी वजह से मेरे दिल में बैठ गया फिर तो मेरा दीन बर्बाद हो जाएगा। कहा अगर तू बिदाती है तो दूसरी बात तेरी बात तो दूर, मैं कुरान भी तुझसे नहीं सुनना चाहूंगा। ये सलफ सालिहीन का तरीका था। वजह उसकी क्या? यही वजह कि शुबहात की यानी बिदात की बुनियाद शुबहात पर है। जिसका कुल सरमाया शुबहात हो वो आपको ईमान और यकीन की दौलत नहीं दे सकता, वो हिदायत की रहनुमाई की बात आपको नहीं दे सकता, वो सही और सच्ची बात तक आपको लेके नहीं जा सकता। जो गुमराह है वो गुमराही की बात करता है। देखिए हमारे समाज में हम और आप बिदाती की सोहबत का हम पर जो असर होता है, किस तरह हमारे दीन में शुकूक और शुबहात की इब्तिदा होती है, फिर कैसे आदमी गुमराही तक जाता है, इसको शायद हम नहीं समझ पाएंगे। एक मिसाल सिर्फ तारीख की आपके सामने देता हूं। एक आदमी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम, उसका नाम अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम, ये कुरान का बहुत अच्छा कारी आदमी, बहुत अच्छा कुरान का बड़ा जबरदस्त कारी आदमी, इतना जबरदस्त कारी हजरत उमर के जमाने में ताबीई, ये ताबीईन के दर्जे में था आदमी, यानी यूं समझिए कि सहाबा के शागिर्दों के दर्जे में। अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम हजरत उमर के जमाने में था, ये हजरत उमर के जमाने में था, तो मिस्र के इलाके में जब ये गया, हजरत उमर ने खास तौर पर लिख कर भेजा हजरत अम्र इब्ने आस के पास कि अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम का घर मस्जिद के बिल्कुल करीब बना दो, इसलिए कि मैं चाहता हूं ये मस्जिद से करीब रहकर लोगों को कुरान सिखाए, कुरान पढ़ना सिखाए। आप जानते हैं हजरत उमर दीन के मामले में कितने सख्त आदमी थे, यानी कितनी हमास के साथ, कितनी जो है मजबूती के साथ दीन को लेने वाले। वो उमर की नजर में ये आदमी मोतबर आदमी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम,
हजरत उमर ने क्या कहा, मस्जिद के करीब इनका घर बनवा दो ताकि ये मस्जिद के करीब रहें और मस्जिद में लोगों को कुरान पढ़ाते रहें। हजरत उमर के बाद का जमाना आया तो ये आदमी हजरत अली इब्ने अबी तालिब रदी अल्लाह तआला अन्हु का बहुत खास और करीबी साथी था। हजरत अली का साथी खास, इतना करीबी साथी कि जब जंगे सिफीन हुई, जंगे सिफीन हजरत अली और हजरत मुआविया के दरमियान जंग हुई तो यह हजरत अली के साथ शामिल था जंग में, हजरत अली का साथी बनकर शरीक हुआ था। इतना ही नहीं, हजरत अली ने मदीने के बजाय कूफा को अपना दारो खिलाफा बना लिया, मरकज अपना जो है उसको क्या कहते हैं, कैपिटल सिटी अपना बना लिया, आसिमा पाए तख्त अपना बना लिया। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब वहां से यह मुंतकिल होने का फैसला लिया, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम ने भी उसी रास्ते को अपनाया। अब इसका मतलब यह हुआ कि हजरत उमर, हजरत अली सबका मुकर्रब पसंदीदा और मोतबर आदमी क्या हुआ पता है, इस आदमी ने एक औरत से शादी की, एक औरत से इसने शादी की, वह औरत खवारिज की फिक्र से मुतासिर थी, यानी खवारिज की बिदअत उसके पास थी। लोगों ने कहा भी उसे, नसीहत की कि ये जो औरत है ये औरत जरा गुमराह ख्यालात वाली है, इससे शादी मत कर। लेकिन उसने ये कहा कि नहीं, मैं उसको वह समझा लूंगा। लेकिन क्या हुआ मालूम है, बिदती की सोहबत में बैठते हैं आप आलिम भी होंगे, अल्लाह ना करे शुभात आपके दिल में आपको कैसे बर्बाद कर सकते हैं। देखें क्या हुआ मालूम है, ये जो हजरत उमर के नजदीक मोतबर था, वो जो हजरत अली का मुकर्रब था अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम, अपनी बीवी के साथ रहते रहते खवारिज की वो जो फिक्र बीवी के पास थी ये इसने भी कबूल कर ली, गुमराह हो गया। और न सिर्फ ये कि गुमराह हुआ बल्कि हजरत अली रदी अल्लाह तआलाहु को कत्ल करने वाला यही अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम हुआ, यही अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम हजरत अली का कातिल बना, हजरत अली को कत्ल किया। नमाज फजर के लिए हजरत अली निकले, हजरत अली को कत्ल किया, और कत्ल किया तो किस यकीन के साथ, कोई गुस्से में नाराजगी में नहीं, बल्कि हजरत अली के कत्ल को वक्त का सबसे बड़ा सवाब का काम समझकर उसने किया। इसलिए कि खवारिज की फिक्र यह थी कि हजरत अली, हजरत मुआविया और उनके साथ के सारे लोग काफिर हो चुके हैं, जैसे मैं पहले जिक्र कर चुका हूं दुरूस में, इसी फिक्र से मुतासर हुआ। तो वह जो हजरत अली का खास आदमी था, जब इस फिक्र से मुतासिर हुआ तो उसने क्या किया, हजरत अली ही के कत्ल करने वाला जुर्म किया। याद रखो, बिदती की सोहबत ऐसे ही आदमी को अपने दीन के बारे में कंफ्यूजन का शिकार करती है, शुभहात का शिकार करती है, और अल्लाह हिदायत ना दे, अल्लाह हिफाजत ना करे तो कल तक जिस बात का मुअय्यद था आज सबसे बड़ा मुखालिफ उसका बन जाता है। आप देख लो दुनिया के अंदर हमारे सामने ऐसी मिसालें हैं, किताब और सुन्नत पे चलने वाले सब कुछ, लेकिन बिदातों में मुबतला होने के बाद सबसे ज्यादा किताब सुन्नत पर चलने वालों को बुरा भला कहने वाले वही लोग। वजह क्या है, देखो ये शुभहात जिसे कहते हैं ना, शुभहात का कमाल यही होता है कि ये शुभहात आदमी को गुमराही पे ले जाते हैं, लेकिन इस यकीन के साथ कि यही हिदायत, हिदायत को गुमराही और गुमराही को हिदायत बनाकर दिखा देते हैं और आदमी इस पे जम जाता है। बताना यह है आपके सामने कि याद रखो, ये जो शुभहात होते हैं बिदाती की सोहबत से इनको तकवीयत मिलती है। उर्दू जबान में एक मुहावरा मशहूर है, एक मुहावरा मशहूर है जिसका माना यह होता है कि हर वो चीज जो नमक की कान में जाती है वो खुद नमक बन जाती है, हर वो चीज जो नमक की कान में जाती है नमक बन जाती है। आप माइंस जानते हैं ना, माइंस मुख्तलिफ चीजों की होती है, ऐसे ही नमक निकालने की भी जगह होती है। अगर कोई चीज एक लंबी मुद्दत तक वहीं रहे नमक के बीच में तो वो चीज भी अपनी हकीकत छोड़कर वो खुद भी नमक में बदल जाती है। ये मशहूर है बात, बिदती की सोहबत का यही मसला है कि बिदतियों को सुनना, बिदतियों के बारे में हमदर्दी रखना, ये माने में कि नहीं नहीं वो भी कुछ सही बात बताएंगे, ये इस माने में सुन, ये आपको बड़ी आसानी से मुतासिर कर ले जाएगा और ऐसे कि आपको पता नहीं चलेगा। तो बताना यह है कि जो शुभहात आते हैं ये बिदातियों को सुनने से बहुत तेजी से आदमी के अंदर आते हैं, और बिदाती असल में शुभहात की खेती करते हैं, बिदात की खेत, शुभहात की खेती करके बिदात की पैदावार निकालते हैं। बिदात की बिदाती शुभहात की खेती करते हैं और बिदात की पैदावार निकालते हैं और लोगों को
दीन के नाम पर दीन से गुमराह करने का काम करते हैं। इसीलिए बिदअतियों को सुनने, उनको पढ़ने लिखने के सिलसिले में आदमी को इसका ख्याल रखना चाहिए, खासतौर पर अवाम उन्नास को, कि आप उनसे दूर रहें, आप उनसे अपना कोई वास्ता ना रखें, आप उनसे अपना कोई ताल्लुक ना रखें। इसकी आपको और हमको फिक्र करनी चाहिए, इसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। एक बात और आपके सामने जिक्र कर दूं, देखो एक मसला और है, ये बिदअती आदमी जब किसी बिदअत में मुबतला होता है ना, तो बिदअत में मुबतला होकर जब कुरान को पढ़ता है तो कई बार कुरान को वो अपने हक में दलील बना लेता है और उसको लगता है कि कुरान उसकी ताईद करता है। कुरान में अल्लाह ताला ने ये बात बयान की, अल्लाह ने ये बात बयान की कि कुरान है तो किताब हिदायत, कुरान हिदायत की किताब, कुरान पढ़ने समझने वाले को यह किताब हिदायत रहनुमाई देती है, गुमराह नहीं करती। लेकिन अल्लाह ताला ने इस कुरान में एक मुकाम पे एक बड़ी अहम बात बयान की, सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने मच्छर की एक मिसाल बयान की, उसके बारे में अल्लाह ताला ने कहा, इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरीब मथलन मा बऊदतन फमा फौकहा। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि अल्लाह ताला जो है मच्छर की भी मिसाल बयान करने में अल्लाह ताला को कोई शर्म नहीं है। यह बयान कर देने के बाद आगे अल्लाह ने कहा, युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह ताला कुरान की इस मिसाल के जरिए या कुरान की इस आयत के जरिए बहुत सारे लोगों को गुमराह भी करता है और बहुत सारे लोगों को हिदायत भी देता है। यानी कुरान है तो किताब हिदायत, लेकिन कुरान मजीद के अंदर जिक्र की गई कुछ बातों के जरिए अल्लाह कुछ लोगों को गुमराह भी करता है। कैसे? आगे अगली आयत में अल्लाह ने कहा, वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन। हां, हिदायत तो आम इंसानों को अल्लाह देता है, ये जो गुमराह करता है ना अल्लाह ताला, उन लोगों को करता है जो फासिक होते हैं, जो बेदीन होते हैं, जिनके दीन में खलल होता है, जो इस किस्म के शुबहात या बिदात को लेकर कुरान के पास आते हैं। आप शरह सदर के साथ आओ, बिदातों से आजाद होकर आओ, अल्लाह ताला की बंदगी के जज्बे से आओ, ये कुरान किताब हिदायत है। लेकिन आप अपने अंदर बिदात रख कर आओ और आप अपने दिलो दिमाग में कुछ शुबा बिठा कर आओ और आकर उसकी रोशनी में कुरान पढ़ोगे तो कुरान की बाज़ बातें तुम्हारी गुमराही का जरिया बना दी जाएगी। कुरान किताब ज़लालत नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, किताब हिदायत है। लेकिन तुम्हारे अपने अंदर जो कजी है, जो गलती है, जो शुबा तुमने बिठा के रखा है, उसके बदले में अल्लाह ताला कुरान के बाज आयतों को तुम्हारे हक में गुमराही का सबब बना देता है। इसीलिए ये बात याद रखें कि आज जब हम बात कर रहे हैं कि हमें अपने दीन को शुबहात से बचाना है, बिदातों से बचाना है, कंफ्यूजन से बचाना है, या फिर किसी भी किस्म के डाउट से अपने आप को दूर रखना है, ईमान, यकीन, इत्मीनान, सुकून, अल्लाह ताला के हर बात पर मुकम्मल भरोसा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल तस्दीक, ऐसी यकीन वाली जिंदगी जीनी है, सुन्नत पर चलने वाली जिंदगी, बिदअतों से पाक जिंदगी अगर जीनी है तो फिर हमें यह ख्याल रखना पड़ेगा कि जिन जिन रास्तों से शुबहात हम तक आ सकते हैं वो दरवाजे बंद रखने पड़ेंगे। सीधा मसला ये, दरवाजे बंद रखने पड़ेंगे, दरवाजा खुलेगा आप दाखिल होंगे, फितने में मुबतला होंगे, ये लाजिमी बात है। और उन्हीं दरवाजों में से बहुत बड़ा दरवाजा, और बल्कि बाज एतबार से सबसे बड़ा दरवाजा, बाज एतबार से कि अमलन जो महसूस नहीं होता लोगों को, सबसे बड़ा दरवाजा यह है कि एक आदमी किसी बिदाती को पढ़ने, किसी बिदाती को सुनने में ऐसे लग जाए कि उसे पता ही ना चले कि कब उसकी बिदात उसे मुतासिर कर ले गई, कब उसके अंदर डाउट क्रिएट कर गई, कब उसके अंदर शुबहात पैदा कर गई है। तो आज के दर्स में इन्हीं कुछ बातों पर अपनी बात को मैं खत्म करता हूं। कल जो उन्वान हमने शुरू किया था कि शुबहात के पैदा होने का एक बड़ा सबब बिदाती का सुनना या बिदाती को सुनना या बिदाती की बात सुनना या बिदाती की किताब पढ़ना है, आज उस उन्वान को हम यहां रोक लेते हैं। इंशाअल्लाह अगले दर्स में हम कुछ और बातें शुबहात के सिलसिले में पढ़ने और सुनने की कोशिश करेंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझको और आपको अहले बिदात से दूर रहकर अपने दीन और ईमान की हिफाजत करने और किताब और सुन्नत की तालीमात मुस्तनद उलमा की निगरानी में पढ़कर सीखकर अपने दीन और ईमान की हिफाजत कर ले जाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।